in a bad situation, and I was really worried. But I think we are back here again, and I remember what Rao Sahib used to say, the great father of our poultry industry, that takleefe and difficulties will come, will go, but we are in the food industry. We are in a food industry. We are in an industry where we are providing food security to the people of our country, and at a, we should always be competitive. We should always be cheap and provide the nutrition in a systematic way, and that is what we have been doing. And he always believed one thing: no matter what happens, you will have ups and downs, you will have difficulties, but this industry has a great future, and it is, we can see that, we can see it, that it has a fantastic future. We are still, I mean, I remember ke before he went to the States, I don't know what went in his mind, but he was talking to us and he said that, look, here is a foundation. And he never thought, as you all know, he never thought about himself, his company. He always believed that everybody should go. सब लोग मिलजुल के आगे जाना, मैंने बढ़ना चाहिए, दूसरे ने नहीं बढ़ना चाहिए, ये बातें उनमें नहीं थे कभी राव साहब में. तो वो जो थिंकिंग है, उस चीज को हमने भूलना नहीं चाहिए. और दैट इज द ग्रेटनेस ऑफ दैट मैन, एंड दैट इज हाउ ही कुड बिल्ड दिस. ही कुड एनविजन, ही सेड के आई एम देयर ऑर नॉट, दिस इंडस्ट्री विल ग्रो एंड ग्रो मेनी फोल्ड्स, एंड पीपल इन दिस इंडस्ट्री विल ऑल्सो बी हैप्पी एंड विल ग्रो एंड मोर पीपल विल कम ऑल्सो. एंड प्लीज टेक टेक ऑलवेज हेल्प स्मॉल पीपल, स्मॉल फार्मर्स, डोंट फॉरगेट देम. एंड दिस इज वॉट आई वॉन्ट टू रीइटरेट हियर. आई वॉन्ट टू अगेन आप लोगों के सामने आपको यही कमिटमेंट देना है. ये एक प्लेटफॉर्म धूमाल जी ने दिया है, तो मैं इस चीज का फायदा लेके वही चीज मैं आपसे दोहराना चाहती हूँ कि जहां तक वेंकटेश्वरा हैचरीज का सवाल है, वेंकटेश्वरा हैचरीज हमेशा पोल्ट्री फार्मर के लिए है. जो भी राव साहब हमको सिखा के गए इस कंपनी में, चाहे मैं हूँ, मेरे भाई है, मेरे फैमिली मेंबर्स हो, या मेरे हस्बैंड हो, या जो भी, यानी फैमिली तो एक तरफ, इस कंपनी में हर एक एग्जीक्यूटिव, डॉक्टर जैन की बात कीजिए, या आज डॉक्टर सुरवश्य नहीं रहे, लेकिन इतने, यानी किसका भी नाम लो, इतने सारे साइंटिस्ट है, सबका एक ही कमिटमेंट है, पोल्ट्री के लिए है. हम पोल्ट्री के लिए जो भी करना चाहे, जितना भी हमसे हो सकता है, हम जरूर करेंगे. हाँ, हम डॉक्टर राव नहीं बन पाएंगे, लेकिन एक आई थिंक डॉक्टर राव एक ऐसा शख्सियत है, या एक ऐसा इंसान है जो आई थिंक वंस इन अ वाइल होते हैं, तो उनकी बात अलग है. लेकिन हम लोग एटलीस्ट ये कोशिश करेंगे कि वो जो सिखा के गए, वो जो बना के गए, उसको और अच्छी तरह से कैसे बढ़ाएं, और लोगों को कैसे मदद कर सके. हमसे भी बहुत भूले हो, गलतियां हो सकती हैं, एंड वी हैव ऑल्सो मेड मिस्टेक्स, आई डू एडमिट दैट, एंड वी हैव ऑल्सो मेनी टाइम्स यू नो अननोइंगली वी मेक मिस्टेक्स, अननोइंगली वी निग्लेक्ट समबडी, अननोइंगली समथिंग लाइक दैट हैपेंस. Please forgive our people also if you know they have done any mistakes. Yeah, here Anand has not given service to some of the people, some group is unhappy. 100% it is possible. I'm not Anand, please don't feel bad, I'm talking about you. It can happen in North India, it's happening somewhere else also, but please understand, at heart we are with you, we are with the poultry industry. Whatever we can do via Venkateshwara Hatcheries, whatever our great leader has done and gone, we will continue to do so. And do when it comes as far as the breed is concerned, vaccines, whatever that comes out of Venkateshwara. And plus, my request to you all is that abhi is waqt, kyunki industry is in a good shape, is it a good, in spite of maize and soya prices being high, is in a good shape, please grow systematically, please go, you'll get good rates, there is a scope for expansion, industry does, your broiler is growing at 15-20% in annum, and layer is also growing at 6-7%, I can see that, but definitely, now there is a scope to grow, but that doesn't mean we should grow 500%, 1000%, it's not good, or I should grow and others should not grow, no. Then you know one thing I'll tell you all, that doesn't work in the long run. अपने सामने काफी examples है कि मैं सबको खत्म करके आगे जाऊंगा, वो होता नहीं है. उस चीज को भूल जाना चाहिए, सबको लेके जाना चाहिए, सबके सबको सबने ग्रो करना चाहिए,
और भी लोग आए तो उन्हें भी वो लोग भी ग्रो करना चाहिए, लेकिन मैंने ही करना चाहिए, दूसरे ने नहीं करना चाहिए, दूसरे को ब्लॉक करो, ये गलत बात है। ये इंडस्ट्री एक है और एक रहना चाहिए इसी तरह से। तो इस वक्त यही मुझे याद आता है कि आई थिंक जो राव साहब बोलते थे इंडस्ट्री का फ्यूचर बहुत अच्छा है और रहेगा और सालों साल रहेगा। और यहाँ आई वुड लाइक टू रिमेम्बर वन और टू स्मॉल थिंग्स, क्योंकि आज टुडे वाईएसआर रेड्डी वारुदे एक्स सीएम ऑफ कांग्रेस चीफ मिनिस्टर ऑफ आंध्र प्रदेश इज नॉट देयर एंड मिस्टर पोनाल लक्ष्मी हैड टू अर्जेंटली गो द इरिगेशन मिनिस्टर। आई रिमेम्बर आई फील उनके जैसा आई मस्ट मेंशन के डायनामिक पर्सन व्हेन पीपल वर मिस्टेकिंग क्या बोलते हैं उसको दैट फ्लू नॉट फ्लू सॉरी डेंगू डेंगू नहीं दैट चिकनगुनिया चिकनगुनिया पीपल वर मिस्टेकिंग चिकनगुनिया दे सेड इसमें चिकन का कुछ होगा। पूरे दुनिया में कोई ऐसा पॉलिटिशियन नहीं था जो उठ के ये कह सका कि प्लीज चिकनगुनिया और इसमें ये दो अलग चीजें हैं और इसको मैं चैलेंज करूंगा। भले उन्होंने इतना बड़ा बात बोलना बहुत बड़ी बात है, अपने इंडिया में तो कोई नहीं बोल सकता है। इन्होंने एक आदमी उठ के ऐसा बोला, आई थिंक वी शुड एंड बी ग्रेटफुल टू सच पीपल आर वेरी फार एंड फ्यू एंड इट्स अनफॉर्चुनेट इज नॉट देयर बट मस्ट रिमेम्बर हिम फॉर दैट। एंड आई थिंक द ओनली पर्सन हु कुड चैलेंज लाइक दैट वॉज आई थिंक वन प्राइम मिनिस्टर ऑफ थाईलैंड। ही सेड आई विल पे एनीथिंग बट शो मी वॉट इज द रिलेशन बिटवीन चिकनगुनिया एंड चिकन। One is a mosquito related thing, but this is the way it is. So that's why I felt we should remember him and may his soul rest in peace. So with these few words, let me assure you all that that I think we as Venkateshwara Hatcheries are always there for you. If there's anything we have lagged behind, please forgive us. But the quality and quality product will always come out from our group, and I reassure you that. With these few words, I take this opportunity to congratulate Mr. Dhumal and all the associations who are from the press, from CLAFMA and other associations, Equipment Manufacturers Association, of course Mr. Dhumal is the chief, and the breeders and everybody, farmers. అందరు మీ రైతులకు కూడా చాలా నమస్కారం, చాలా ధన్యవాదం. మీరు ఇక్కడ వచ్చిండ్రు, ఈ ఇంత పెద్ద సక్సెస్ చేసిండ్రు. మీ అందరితో కలిసి నాకు చాలా ఆనందం అవుతుంది. థ్యాంక్ యూ వెరీ మచ్.